एक समय की बात है, एक तोता जंगल में एक पेड़ पर रहता था। वह बहुत बुद्धिमान और मीठा बोलने वाला था। सभी जानवर उससे बातें करना पसंद करते थे। वह रोज सबको ज्ञान की बातें बताता और दोस्ती का महत्व समझाता। एक दिन एक शिकारी आया और तोते को पकड़कर पिंजरे में बंद कर ले गया। तोता बहुत दुखी हुआ, लेकिन उसने हिम्मत नहीं हारी। वह रोज शिकारी से मीठे बोल बोलता और अच्छाई की बातें करता। धीरे धीरे शिकारी को भी उसके शब्दों से फर्क पड़ने लगा। एक दिन शिकारी को अपनी गलती का एहसास हुआ और उसने तोते को आजाद कर दिया। तोता खुशी खुशी वापस जंगल लौट गया। सभी जानवरों ने उसका स्वागत किया। क्या तुमने अब तक इस नन्हे से तोते के लिए एक लाइक नहीं किया?